हमारी दंत कथाओं के हिसाब से या तो हनुमान जी ने सूरज को छुआ था या फिर अब 2021 में नासा ने। जी हाँ गाइस, अब ठीक सुन रहे हैं। इतिहास में पहली बार नासा के एक अंतरिक्ष यान ने सूरज की ऊपरी परत कोरोना को छुआ है। यह मिशन इसलिए असंभव माना जाता था क्योंकि सूरज की ऊपरी परत कोरोना का तापमान 20 लाख डिग्री फ़ारेनहाइट है। लेकिन इसके बावजूद भी नासा के स्पेसक्राफ्ट ने सूरज के ऊपरी वायुमंडल में कामयाबी के साथ प्रवेश किया और उड़ान भी भरी। साथ ही स्पेसक्राफ्ट ने लाल गर्म तारे की सतह पर स्थित कणों और चुंबकीय क्षेत्रों के नमूने भी लिए, जिसे पूरा करना असंभव माना जा रहा था। वो काम हो गया। गाइस, आपका नासा की इस उपलब्धि के बारे में क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा।